साउंड इफेक्ट हमारी वीडियोज़ के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं हम एक वीडियो बनाने वाले ही जान सकते हैं। चाहे आप फेसबुक पर वीडियो बनाते हो या फिर इंस्टाग्राम रील्स बनाते हो या फिर यूट्यूब शॉर्ट्स बनाते हो। दोस्तों जब तक उस वीडियो में साउंड इफेक्ट नहीं होंगे वीडियो में कुछ भी मज़ा नहीं आने वाला है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ अपनी वीडियोज़ के लिए ट्रेंडिंग वाले साउंड इफेक्ट हम कहाँ से लाएंगे जिससे हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा वायरल हो और हमारी वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो में। दोस्तों कुछ ऐसे साउंड इफेक्ट जो इंडिया में बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहे हैं और हर यूट्यूबर अपनी वीडियोस के लिए यूज भी करता है। दोस्तों यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मेन स्ट्रा यहाँ पर ट्रेंडिंग इन इंडिया, ये वो साउंड इफेक्ट हैं जो हर कोई यूट्यूबर, हर कोई रीलर, हर कोई फेसबुक जो वीडियो बनाता है, यूट्यूब शॉर्ट्स बनाता है, वो इन साउंड इफेक्ट को यूज करता ही करता है। दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे बटन्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जितने चाहें ट्रेंडिंग वाले साउंड इफेक्ट यहाँ से आप उठा सकते हो। तो एक बार मैं यहाँ पर एक आपको साउंड इफेक्ट यहाँ पर सुनाकर दिखाता हूँ। कोई से भी बटन पर अगर आप हाथ रख दोगे तो वो साउंड इफेक्ट यहाँ से प्ले हो जाएगी, जैसे कि वाह क्या सीन है। खत्म। तो दोस्तों यहाँ से आप बहुत सारे साउंड इफेक्ट उठा सकते हो। नो नो प्रभु हे हरि राम कृष्ण जगत। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा साउंड इफेक्ट हैं और एक से बढ़कर एक ट्रेंडिंग वाला यहाँ पर साउंड इफेक्ट आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। एक साउंड इफेक्ट जो अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है वो है टेंगे टेंगे। यहाँ पर सुनाता हूँ मैं। तो इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ से साउंड इफेक्ट अपनी वीडियोस के लिए ले सकते हो। अब आपको ये साउंड इफेक्ट मिलेंगे कैसे वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिए राहुल गांधी वाला जो है यहाँ पर साउंड इफेक्ट वो भी बहुत ज़्यादा यूज होता है। खत्म। यहाँ पर देखिए बहुत यहाँ पर एक से बढ़कर अभी मजा आएगा ना। अबे साले आयो रे माँ, आयो रे माँ। तो दोस्तों अगर आप ये साउंड इफेक्ट लेना चाहते हो तो आपको इस वेबसाइट का नाम हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ पर जाइए और यहाँ से आप जितने चाहो साउंड इफेक्ट यूज कर सकते हो अपनी वीडियोस के लिए। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।